बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं सईद और आप देख रहे हैं सईद सॉल्यूशन यूट्यूब चैनल। दोस्तों क्या हाल है? उम्मीद करता हूं कि सब खैर और आफियत से होंगे। तो दोस्तों आज हमारी वीडियो का मौजू है सैमसंग की ये टॉप लोड फुली ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन, जो कि 7 kg की है और ये छोटी फैमिली के लिए मैं समझता हूँ कि बहुत ही बेहतर मशीन रहेगी। तो इसकी प्राइस क्या है, इसकी क्वालिटी क्या है, तो चलें वीडियो को शुरू करते हैं। वैसे डॉलेंस, ओरिएंट, हायर वॉशिंग मशीन की वीडियोस मेरे चैनल पर मौजूद हैं, जिनमें काफ़ी सारी मालूमात मैंने दे रखी हैं। आप चैनल को विज़िट करके वो भी वीडियोस देख सकते हैं। तो आज देखते हैं कि सैमसंग में हमें क्या मिलता है, क्या हम सेटिस्फाई होते हैं या आपको पसंद आती है या नहीं। तो मैं अपनी छोटी सी राय आपके सामने रखूँगा। अच्छा, सबसे पहले दोस्तों ये जो आप इंस्ट्रक्शंस देख रहे हैं ना, इनको आपने कभी भी इग्नोर नहीं करना। आपके काफ़ी सारे सवालात जो होते हैं कमेंट बॉक्स में आप कर रहे होते हैं, वो इन छोटे छोटे इंस्ट्रक्शन जो होती हैं इनमें मौजूद होते हैं, लेकिन आप शायद उस पर ध्यान नहीं देते, इस वजह से बाद में सवाल कर रहे होते हैं। तो जनाब यहाँ पर ये मॉडल नंबर आप देख सकते हैं और ये 7 kg की मशीन है। और इसके साथ अगर बात करें इसकी वारंटी कार्ड की, तो अच्छा ये जो चीज़ें मैं बता रहा हूँ आपको, ये चीज़ें सिर्फ इसलिए बता रहा हूँ कि आप खुद जाकर जब परखेंगे ना दोस्तों, तो उस वक्त आप सही से फैसला कर पाएंगे। मैं यहाँ पर कैमरा से कितनी भी अच्छी वीडियो बना दूँ तो हो सकता है कि आपको इसकी क्वालिटी का अच्छी तरीके से पता ना चले। मैं आपको सिर्फ यहाँ हिंट दूंगा, आप खुद जाकर मार्केट विज़िट करें, चंद मशीनों को देखेंगे तो आपको सही अंदाज़ा हो जाएगा। अच्छा, ये जो आपने ब्लैक कलर की प्लेट देखी, ये इसके बॉटम की प्लेट है। इसको आपने कभी भी इग्नोर नहीं करना है, इसको आपने लाजमी इंस्टॉल करना है, वरना चूहे वगैरह घुस जाएंगे। तो फिर एक वीडियो मौजूद है मेरे चैनल पर, जो एक चूहे ने सत्यानाश कर दिया था मशीन का। तो बहरहाल ये सारी चीज़ें जो आप देख रहे हैं, ये पाइप वगैरह ये हर मशीन के साथ होती हैं। अच्छा, यहाँ पर डिटर्जेंट का एक बॉक्स है, सॉफ्टनर का बॉक्स जो है वो मैं आपको आगे चल के बताता हूँ। अच्छा, क्वालिटी की बात करें तो जनाब ये डायमंड ड्रम के साथ आ रही है। और प्लास्टिक की क्वालिटी जो मुझे बहुत पसंद आई है, इसकी बहुत ही ज़बरदस्त क्वालिटी है। तो यहाँ पर देख रहे हैं कि आपको यहाँ कैमरा से भी अच्छी क्वालिटी नज़र आ रही होगी। लेकिन एक चीज़ का ध्यान रखें दोस्तों, कि मैंने काफ़ी सारी कंपनियों को ये देखा है कि कुछ ब्रांड्स उनके अच्छी क्वालिटी के होते हैं, लेकिन कुछ मॉडल्स उनमें उन्होंने थोड़ा सा कॉस्ट सेविंग की होती है और क्वालिटी को कम किया हुआ होता है। तो ये चीज़ें आप खुद देखेंगे, इस क्वालिटी को आप खुद जब देखेंगे, कंपेयर करेंगे 2-4 मशीनों से, तो आपको पता चल जाएगा कि ये हमें मशीन लेनी चाहिए या नहीं। तो वैसे क्वालिटी इसकी मुझे प्लास्टिक की बहुत ही ज़बरदस्त लगी। अच्छा, यहाँ पर एक चीज़ जो मुझे पसंद नहीं आई जनाब, वो इसकी टॉप लिड है, जो कि हाइड्रोलिक टाइप की नहीं है। ठीक है, इसको आपको आराम से रखना पड़ेगा, क्योंकि अगर आपने इसको ऊपर से छोड़ा तो ये नीचे से तेज़ी से आके नीचे लगेगी। इसमें हाइड्रोलिक वाली पावर नहीं है जो दूसरी मशीन में होती है। अच्छा, यहाँ पर ये कह रहा है कि आप हॉट वाटर यहाँ पर ऐड नहीं कर सकते, क्योंकि इसमें हॉट वाटर का ऑप्शन नहीं है, वरना इसके दूसरे मॉडल में हॉट वाटर का भी ऑप्शन होता है। तो जनाब यहाँ पर मॉडल की बात करें तो WA70H4000SG 220 वोल्ट पर ये ऑपरेट होगी और 330 वाट की है ये 7 किलो की मशीन। ड्रेन की बात करें जनाब तो इसके बैक साइड पे सिर्फ ड्रेन है, बाकी डॉलेंस में लेफ़्ट और राइट पे ड्रेन है। और इसी तरह जो ओरिएंट की मशीन थी उसमें 3 साइड पे आप ड्रेन जहाँ पर भी चाहें तो ड्रेन रख सकते हैं, लेकिन इसमें सिर्फ बैक साइड पर है। अच्छा, इस कवर की बात करें तो ये बहुत बड़ा कवर है, जिसमें आपको कभी भी कोई फॉल्ट वगैरह खुदा न खास्ता आता है तो ट्रेस करने में आसानी होती है। अच्छा, यहाँ पर वो अगर दूसरा कोई मॉडल होगा जिसमें हॉट वाटर का होगा तो वो इस साइड पे होगा, यहाँ पर ही उसको ये ब्लाइंड किया हुआ है। और अगर टॉप लिड की बात करें तो इसमें जो ग्लास है ये बहुत ही ज़बरदस्त है, अनब्रेकेबल ग्लास है। और इससे आपको अक्सर तौर पर ये पता चल जाएगा कि मशीन की इस वक्त क्या कंडीशन है, कपड़े वगैरह फंसे हुए तो नहीं हैं। तो जनाब अगर सॉफ्टनर की बात करें तो वो यहाँ पर डलेगा आपका सॉफ्टनर, ये ड्रम के अंदर ही है। ठीक है, क्योंकि ये जब ड्रम घूमेगा तो ये फिर गुम हो जाता है, आपको नज़र नहीं आएगा। तो यहाँ पर आप सॉफ्टनर डालेंगे और उसके बाद इसको सिंपली बंद कर देंगे। अच्छा जनाब, इसमें अगर मुझे थोड़ी सी 2 खामियां नज़र आई हैं वो ये हैं कि इसमें एक तो इसकी टॉप लिड हाइड्रोलिक नहीं है, आपको थोड़ा एहतियात करना पड़ेगा। और दूसरा, इसमें सोक का ऑप्शन नहीं है। सोक के ऑप्शन से ये होता है दोस्तों कि आपकी मशीन चलेगी थोड़ी देर और थोड़ी देर रुक जाएगी, जिससे कपड़ों की बेहतर सफाई होती है। अच्छा, अगर कंट्रोल पैनल की बात करें दोस्तों तो इसमें वाटर लेवल है, एयर टर्बो है,
वॉश, रिंस, स्पिन, ये जो सेपरेट ऑप्शन किए हुए हैं बहुत ही ज़बरदस्त होते हैं। आप मेरी बाकी वीडियोस देखेंगे बाकी मशीन की तो इसको कंपेयर करने में आपको आसानी होगी। वैसे पैनल बहुत आसान है इसका, जिसमें 5 आपको वाटर लेवल्स मिलेंगी। एयर टर्बो है इसमें जो कि 15 और 30 मिनट है। इसके दूसरे मॉडल में यहाँ पे हॉट और कोल्ड वाटर का ऑप्शन आएगा। अच्छा, वॉश, रिंस, स्पिन इसकी सेपरेट कर सकते हैं आप। और ऑन ऑफ का बटन आपको जैसे कि पता होगा बाकी मशीनों में सेम ही होता है। और इसी तरह इसमें ये फजी लॉजिक, अच्छा फजी लॉजिक जनाब आप नई मशीन है आपकी तो आप सिर्फ़ और सिर्फ इसके पावर के बटन को ऑन करके फजी मूड में देकर इसको स्टार्ट कर देंगे और आपने सिर्फ कपड़े और डिटर्जेंट डालना है, बाकी सारा काम ये खुद करेगी। तो चलें आज की वीडियो में यहाँ तक क्लोज़ करता हूँ। बाकी पैनल की जो स्टार्ट करके मैं आपको सारी तफसील दूंगा। तो बाकी मशीन आपको कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। अच्छा जनाब, कीमत तो मैं भूल ही गया। तो जनाब इसकी कीमत है 46,000 रुपये और आपको ये बहुत कम लग रही होगी सैमसंग के नाम के हिसाब से। वो इसलिए कि ये इम्पोर्टेड नहीं है, ये पाकिस्तान असेंबल है अल्हम्दुलिल्लाह। और अगर इम्पोर्टेड होती तो ये 70-80 से ऊपर की कीमत में जाती। तो बहरहाल अभी इसकी कीमत 46,000 है। अब आगे देखते हैं कि कहाँ तक जाती है। तो आज की वीडियो यहाँ तक थी। नेक्स्ट वीडियो के लिए इंतज़ार करें। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, अपनी दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।